सो गाइस, इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच बेंगलुरु के एम सिन्नास्वामी स्टेडियम में खेले जाने वाला 5वां टी20 मैच और इस सीरीज का डिसाइडर बारिश की वजह से थोड़ी देर के लिए रुका दिया गया है। इस 5वें टी20 मैच के टॉस में साउथ अफ्रीका ने फिर से एक बार टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करने का फैसला लिया है। टॉस हो जाने के बाद जब मैच स्टार्ट होने ही वाला था तभी जोरदार बारिश शुरू हो गई और मैच को रुकाना पड़ा। इस 5 मैचों का टी20 सीरीज में पहले 2 मैच साउथ अफ्रीका ने जीते और दूसरे 2 मैच टीम इंडिया ने बड़े शानदार तरीके से जीत हासिल करके इस सीरीज को 2-2 से बराबर कर लिया। और आज होने वाला 5वां मैच जो कि हो रहा है बेंगलुरु के एम सिन्नास्वामी स्टेडियम में, ये मैच डिसाइड करेगा कि कौन सा टीम ये सीरीज जीतेगा। बारिश अगर रुक जाता है तो ये मैच जल्द ही स्टार्ट हो जाएगा। अगर बारिश नहीं रुकती तो इस सीरीज को 2-2 से ड्रॉ करा दिया जाएगा।